एवरीवन, दिस इज डॉक्टर नम्रता। फ्रेंड्स, आज आप सभी से मैं एक बहुत ही अच्छे कफ सिरप के बारे में बात करूंगी। दोस्तों, विजल ब्रांड का विजल मिक्सचर दोस्तों बहुत ही इफेक्टिव कफ सिरप होता है। एक बहुत ही अच्छा एक्सपेक्टोरेंट होता है। खासतौर से दोस्तों, अगर आपको वेट कफ की परेशानी है, अगर आपको बलगम वाली खांसी आती है, आपको कफ बहुत ज्यादा आता है, आपके गले में बहुत ज्यादा कफ रहता है, आपकी छाती में बहुत ज्यादा कफ रहता है, आपको बलगम वाली अगर खांसी आपको आती है, साथ ही आपके गले में सूजन रहती है, गले में आपको खुजली होती है, आपको बहुत ज्यादा एक्सर्शन होता है, तो दोस्तों ये विजल मिक्सचर बहुत ही ज्यादा इफेक्टिव होता है। वेट कफ पे बहुत अच्छे से काम करता है। तो दोस्तों, इसको लेना कैसे है? दोस्तों, एक चम्मच दिन में 3 से 4 बार आपको लेना है। तो दोस्तों, अगर आपको उसको बच्चों को देना है तो आप इसकी हाफ डोज दे सकते हैं। दोस्तों, बहुत ही ज्यादा इफेक्टिव कफ सिरप होता है। डेफिनेटली आप इसको ट्राई करिए।